तो तैयार हो जाइए चीता के लाइफ की मजेदार बातें जानने के लिए। दुनिया का सबसे फास्ट दौड़ने वाला जानवर यानी कि चीता 10 से 12 साल तक जीता है। इसकी लाइफ के 4 मेन स्टेजेस होते हैं: बचपन, जवानी, बड़ापन और बुढ़ापा। बचपन में छोटे चीते अपनी मां के साथ रहते हैं और शिकार करना सीखते हैं। जवानी में ये शिकार में एक्सपर्ट हो जाते हैं और अपना एरिया बना लेते हैं। बड़े होने पर चीते अपने परिवार की देखभाल करते हैं और अपने एरिया को बचाते हैं। आखिर में बुढ़ापे में ये स्लो हो जाते हैं और अक्सर अकेले रहते हैं। चीता की लाइफ बहुत अमेजिंग और इंटरेस्टिंग होती है ना? और भी जानवरों की लाइफ के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।